वो पड़ा। एक सौ 95 कंपनी ने बनाने बंद कर दिया वाले टायर से डाल के दिए। हाँ ये नहीं आ रहा। ये नहीं आ रहा है। इसमें कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट है, वो नहीं मिल रहा है, वो गाड़ी में लगा के दे रहा है। हाँ रास्ता है ना ये। अपोलो के सेट के दूसरे बताते हैं ना भैया, हमारा पेड़ हुआ ना हमें। आपको तो हवा निकल रही है भैया। साइडों में बुलबुला उठाएंगे। रिंगा वाली निकल गई। हाँ चिपक गया, ये ले। चिपक गया भैया। दिक्कत है नहीं वो बिल्कुल। तो जब करनी बैठी तो जो हवाई वो तो निकलेगी। अब किलो कब लगाया तुमने, पता तो चला ही ना। किसके मुंह पे देखा मारा गया इससे साले को। अभी है चल जाएगा। अब घड़ी बनाएंगे इसकी। डंडा लेके चलाएंगे इसे बचपन वाली तरह। मैंने ना चलाया। तुझे ही चलवाऊंगा तो देख राहुल। यो अगर तेरे सीने में पैर रख दे तो क्या होगा? नहीं क्या होगा ये बता। कुछ ना होगा तो मम्मी याद आ गई। ना कुत्ता मिलनसार लग रहा। मैंने पता चल जाएगा। उसका मुंह देख के डर लग रहा मुझे। मुझे भी तो ना गया था तू। तो यूँ कह रहा मिलनसार लग गया। डंडे चलवा के वो और सही नहीं बैठा है। अब तो होगा सही। चल अरे तो आवे तो चलो घुस गया। छोड़ दो। घुसा दिया तूने आखिरकार। टेढ़ा घुसाया। मैं सीधा घुसाया भाई। इधर से टेढ़ा दिख रहा। इसमें तो सीधा ही। अबे भैया टायर का लोड पड़ गया, वो हो रहा इधर को ज़्यादा लटक रहा, उधर को कम है, तो इसलिए ऐसा हो रहा। ब्रेक शू भी चेक करवा लिए, पूछ ले भैया खच्चे हुए बना। वो ब्रेक से वो देख कहाँ घूम का आ रहा, वो कुत्ता कहाँ गया। रात का शिकारी वो। तू बेटा हेलमेट लिया जा, बिल विल करवाना हो अभी करवा ले, फिर अंदर मुँह भी न जान दे रही है वो भी अबे ना जला जाने देगा शरीर कुत्ता। अब समझ में आ गया। क्या कह रही है तेरी टांग ला रात का शिकारी वो। ब्रेक के भी नीचे वाली छोटी गोटी रह गई थी जहाँ उंगली रख थी। गुटकी फंस गई थी। गोटी रह गई थी, याद ना रही थी, बाद में लगी। ये सही है भैया चेंज कर हेड। हाँ हेड तो सही है। सही है भाई अभी ठीक है लगा बाजी खुशी रखें है चेंज कल ये चांदपुर में ये दवा का सूत्र कहता था।
ये तो मीठा खट्टा हो जाएगा उन्होंने 10 रुपये दे के खट्टा करवा दिया ना, करवा दिया उसे। उठ के चल दिया भैया देख। वो लेके ही मानेगा भैया। पीछे करो हल्का सा। शुरू में मुझे वो रत लगी थी मिट्टा। दूसरे सारे काम ऐसे ही करो। पकड़ ले प्रफुल की टांग। ये जिसका पार मिट्टा वो क्या था, पकड़ ले मिट्टा, वो उसका मालिक ने कह दिया नहीं। बेटा बहुत घूम लिया, वो आप करेगा आराम। क्या वो ज़्यादा चलना सेहत के लिए हानिकारक है। गेयर तार दे इसके, न्यूट्रल कर देगा। मालिक न्यूट्रल कर। दूसरे में पड़ी होगी। हट हट। कर ले ले डाल दिया। बिना घुमाए ना होना। हाँ हिला दिया भैया ने। ले 1 कर गया, ले 2 हो गया, ले 1 हो गया। अब हुआ कितनी देर में हुआ? मैं कहता रहा एकदम हो जाएगा, एकदम हो जाओ वैसे तो। हाँ वही बंद कर दे। वो क्या भैया गिलो लगाया आपने? हाँ ज़्यादा लग जाए 1 टायर नया इसका वो बना दिया है। अभी दे रहा है। चीटे की तरह बना दिया था कुछ। तुम्हारे साथ ऑटोग्राफ लेना था सर। सर ऐसे मत जाइए प्लीज। अभी दिलवा रहे हैं बाबू जी, अभी दिलवा रहे हैं। सर करवाओ तो उसको। अभी करवा रहे हैं। ब्रेक चेक कर। मैंने बोला वो ब्रेक मार बे। तुम चले, मैंने सुना क्या है तो बहुत नीचे जाके लग रहा है। अबे रेस दे पहले। सही घूम रही है। हाँ चक्का तो सही घूम गया। अब लगा ब्रेक। ठीक है। नीचे जाके लग रहा है। वहीं लग रहा है ये तुझे लग रही है। ये ढीला हो गया बे इसका। देख ढिल्ला हो रहा, देख ढीला हो गया इसका। ले आ गए इसमें 4 साल चल रहा है, चल। मैकेनिक काम। ओए होए चल तो टाइट कर। पाना ले, पाना ले, टाइट कर दे। बताइए पाना दिलवाऊं। तू पाना मैकेनिक नहीं दिलवाऊं। है। तुझे पैसे देगा, तू पैसे देगा, पाना दिलवाऊं। क्या मतलब है ये दोनों भैया ने चलो दोनों ही करियो टाइट। दोनों करो। दोनों टाइट करो। टाइट बना रही था मैं, तू मैकेनिक ही बन। दोनों टाइट करो, पाना दिलवाऊं। बढ़िया लग रहा है वाला टायर। है ना।